हाय फ्रेंड्स, आज मैं ये लावा का फ़ोन का जैक चेंज करूँगा। तो होल्ड गन की सहायता से हम पहले जैक को रिमूव करेंगे। दोस्तों, इसको मैंने जैक रिमूव कर लिया है और अब इसको थोड़ा आयरन से हम सोल्डिंग वगैरह कर देंगे, रिसोल्ड करके जब जैक लगाएंगे। दोस्तों, इसके जैक को भी हम इसके पॉइंटों को रिसोल्ड कर लेंगे। सोल्डिंग वायर लगा लेंगे हल्का, ताकि इसकी पकड़ मजबूत अच्छी हो। आयरन की सहायता से और इसको होल्ड गन की सहायता से ही लगाएंगे। होल्ड गन की सहायता से हमने लगा दिए और उसके पॉइंटों को देख लेंगे, पॉइंट सही से कनेक्ट हुए हैं या नहीं हुए हैं। कई बार क्या होता है, कनेक्ट नहीं हो पाता है इसके पॉइंट सही से, तो चार्जिंग नहीं होगी। इसके जो 5 पॉइंट होते हैं माइनस प्लस के साइडों के, उसको सोल्डिंग करना ज़रूरी होता है। मैंने सोल्ड कर दिया है। और इसमें दोस्तों इसकी माइक की भी प्रॉब्लम है, तो माइक चेंज कर देते हैं। फाइनली ये लग गया है। दोस्तों, मैंने इसका जैक और माइक का दोनों लगा दिए हैं। उसको ये देखना है इसकी चार्जिंग पॉइंट ओके हुई है या नहीं हुई है। फिर इसको कॉलिंग करके भी देखना है। तो मैंने इसकी माइक भी चेंज करी है। तो सबसे पहले हम इसको चार्ज लगा के चेक करेंगे, चार्जिंग पॉइंट काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। दोस्तों, इसका चार्जिंग पॉइंट ओके हो चुका है, तो इसको हम पैक कर लेते हैं। इसके बाद हम माइक की सॉल्यूशन देखते हैं, माइक में प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ। इसकी कॉलिंग करके माइक भी टेस्ट कर लेंगे। तो दोस्तों, इसको हम अब पैक कर लेते हैं, क्योंकि माइक भी न्यू चेंज कर दिया है। दोस्तों, इस फ़ोन का नाम है लावा A3 कीपैड फ़ोन।
देख सकते हो दोस्तों, ये मेरा पैक हो चुका है और चार्जिंग पॉइंट भी ओके है।